काम करो ऐसा कि एक पहचान बन जाए। काम करो ऐसा कि एक पहचान बन जाए। हर कदम ऐसे चलो कि निशान बन जाए। यहाँ तो जिंदगी हर कोई काट लेता है। यहाँ तो जिंदगी हर कोई काट लेता है। इस कदर जियो जिंदगी की मिसाल बन जाए। जोहार झारखंड, नमस्कार। लाइव इंडियन गार्ड से मैं केतकी। तो जिंदगी की बात हो रही है, कैसा फसाना है ये। हर किसी को एक खूबसूरत जिंदगी की चाह होती है। अब जिंदगी की खूबसूरती भी लोगों के लिए अलग अलग होती है। कुछ को जिंदगी में शोहरत चाहिए होती है, तो कुछ को खूब धन, और कुछ लोग तो जिंदगी की खूबसूरती अपने लोगों से मापते हैं। ऐसे में सक्सेस और ज़िंदगी बहुत से लोगों के लिए कभी कभी एक चीज़ बन जाती है। उनके लिए अगर सक्सेस है तो ज़िंदगी है, कुछ ऐसा आलम हो जाता है। हालांकि कभी कभी ये कुछ अच्छे रिजल्ट देकर जाती है, तो कभी कभी परिस्थितियाँ खतरनाक हो जाती हैं। हाँ, ये ज़रूर एक बहुत बड़ा सत्य है कि ज़िंदगी में हर किसी को सक्सेस चाहिए होती है, लेकिन ज़िंदगी सक्सेस से बढ़कर कुछ अलग चीज़ भी है। और ऐसे में टॉपर्स टॉक हम बस इसीलिए लेकर आते हैं कि एक सक्सेसफुल ज़िंदगी की चाहत जो होती है, पर्टिकुलरली स्टूडेंट्स में, कैसे वो ज़िंदगी पाई जा सकती है, वो अचीवमेंट कैसे उन्हें मिल सकती है। आज हमारे साथ जो शख्सियत है, सुष्मिता सरकार 2020-22 BBMKU के पीजी डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी टॉपर रही है कॉमर्स में, और उसके बाद अभी स्कॉलर के रूप में योगदान दे रही हैं। इनकी कहानी से आज हम सीखेंगे कि ज़िंदगी इतनी भी आसान नहीं होती जितना हम सोच लेते हैं, लेकिन हाँ, अगर आप मुस्कुरा कर जिए तो ज़िंदगी बहुत आसान है और बहुत खूबसूरत भी है। सुष्मिता, सबसे पहले आपका स्वागत करना चाहूँगी। धन्यवाद केतकी जी। तो पहले ये बताइए, कैसी हैं आप? मैं बहुत ठीक हूँ, आप कैसे हो? बहुत अच्छी हूँ सुष्मिता। बताइए, सुष्मिता ने आते के साथ मुझसे सवाल पूछ लिया है। सुष्मिता, जब आपने टॉप किया था, क्या उस समय लग रहा था, फीलिंग्स कैसी थी? सबसे पहले तो मुझे एज अ टॉपर, मैं यहाँ पर BBMKU की टॉपर होंगी, तो ये मुझे बिल्कुल ही पता नहीं था। इट वॉज़ रियली अनएक्सपेक्टेड। ओके। तो हालांकि मुझे जब पता चला कि मैं कॉमर्स डिपार्टमेंट में सबसे ज़्यादा मेरे नंबर्स है, मैं यूनिवर्सिटी टॉपर हूँ, तो मुझे बहुत खुशी हुई। किसने बताया था? मेरी एक फ्रेंड है, उसने मुझे बताया था। हालांकि पता है, ये कुछ दिनों से चर्चा में थी कि बहुत सारे स्टूडेंट्स की जो भी जिस डिपार्टमेंट में टॉपर हुए हैं, उनको स्कॉलर बनने का मौका मिलेगा, जिसमें वो 1 साल के लिए यूनिवर्सिटी में पढ़ा पाएंगे। तो मेरी फ्रेंड ने मुझे बताया कि तुम भी पता करो तुम्हारे डिपार्टमेंट में कौन है। तो मेरा रिएक्शन था कि मुझे क्या मालूम। मुझे क्या मालूम, जो है वो उसको पता करना है ना। वैसे भी मेरे कुछ प्रॉब्लम्स हो गए थे, जिसकी वजह से मैं ठीक से फोकस नहीं कर पाई थी। तो फिर ठीक है, तो 5 अप्रैल को मैं गई अपने कॉलेज। एज़ यूजुअल नॉर्मल मैंने रिज़ल्ट कलेक्ट किया अपना, और मैं आ गई। तो मुझे कुछ पता ही नहीं था। और 6 अप्रैल को मेरी फ्रेंड मुझे बहुत बार कॉल की, तब मैं थोड़ी सी बिजी थी, तो मैंने फ़ोन उठाया तो मुझे बताया कि तुम कॉमर्स में टॉप की हुई हो। तो पहले तो मुझे लाइक होल्ड ऑन अ मिनट, थोड़ा सा रुको। फिर लगा कि अच्छा मैं ही हूँ। तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। मतलब उस फ्रेंड का शुक्रिया अदा करना चाहेंगी आप? बिल्कुल, बहुत बहुत बहुत। अच्छा सुष्मिता, टॉप करने के बाद ऐसा लगता है क्या कि ज़िंदगी बदल गई है? टॉप करने के बाद जी हाँ, ज़िंदगी तो बदली हुई है, क्योंकि पहले मैं एक स्टूडेंट थी, अभी मैं एक स्कॉलर हूँ। तो जैसा कि हमारे BBMKU यूनिवर्सिटी ये जो हमें प्लेटफॉर्म देती है स्कॉलर्स को, कि आप अपना नॉलेज, एक्सपीरियंस, ये सारी चीज़ें शेयर करें, तो ये बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है। एटलीस्ट
आगे के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी न्यू कमर्स हैं, उनको हम लोग गाइड तो कर ही सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, है ना? जी जी जी। तो ये बहुत अच्छा बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा सुस्मिता, एक चीज़ ये जानना चाहूँगी, जैसे रिजल्ट आया उसके बाद आपने यहाँ ज्वाइन भी कर लिया, क्या हमेशा से पढ़ाकू रही थी इतनी कि रिजल्ट मतलब टॉप कर गई, या पहले नॉर्मल पढ़ाई चल रही थी धीरे धीरे और अचानक से टॉप की हैं? मेरी पढ़ाई है कि वो नॉर्मल रही है, मैं हमेशा पढ़ते रही हूँ। ऐसा है कि मैं कंसिस्टेंट हूँ कि मुझे, और हर इंसान को अपने लाइफ में कंसिस्टेंट होना चाहिए। अगर आप 15 मिनट्स ही अपने पढ़ाई को टाइम दे रहे हैं जी। तो डेली 15 मिनट्स ही आप टाइम दीजिए, उसको धीरे धीरे बढ़ाइए। ओके। है ना? जी जी जी। तो मेरी क्या है कि मैं कंसिस्टेंट रही हूँ। ओके, कंसिस्टेंट रही हैं। हाँ। मतलब इस मामले में आपका एक फार्मूला है कि भले ही कम देर पढ़ो, हाँ। लेकिन रोजाना पढ़ो। रोज़ाना पढ़ो, और ऐसे ही धीरे धीरे सिलेबस भी मेरा कंप्लीट हुआ है। कंप्लीट हुआ है। बिल्कुल। अच्छा सुस्मिता, कॉमर्स जो है बहुत बड़ा फील्ड है, और कॉमर्स का सिलेबस भी आसान नहीं होता, कंपटीशन भी ज़्यादा है क्योंकि बहुत स्टूडेंट्स हैं। जी। ऐसे में आपको क्या लगता है कॉमर्स पढ़ने के दौरान कौन कौन से मटेरियल्स फॉलो करने चाहिए, और पर्टिकुलरली कौन कौन से एस्पेक्ट पे फोकस करना चाहिए ताकि एक अच्छा करियर बने? सबसे पहले बुक्स से तो आपको पढ़ना ही है। जी। ठीक है जी। और मेरा मानना है कि आप बस बुक्स तक ही सीमित मत रहो, पीडीएफ ढूंढो, ओके। अलग अलग सोर्सेस पढ़ो। मैं क्या करती थी कि बुक्स तो है ही, फिर अलग अलग सोर्सेस से भी मैं पढ़ती थी। तो जहाँ मुझे कुछ अच्छा मिलता था, इस टॉपिक के बारे में नया मिलता था, मैं उसको नोट डाउन करती थी। ओके। और साथ में ये है कि आर्टिकल्स वगैरह मैं बहुत पढ़ती हूँ। और कॉमर्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि प्रैक्टिकल है, ये हमारे लाइफ में एवरीडे होता है, घर से लेके ऑफिस तक हर जगह होता है। कहीं ना कहीं घर में भी हम लोग एट द एंड ऑफ द मंथ हम लोग अपना बजट डिसाइड करते हैं, है ना? बिल्कुल। फिर हर एक चीज़ मैनेज कैसे करना है फाइनेंशियली, वो सारी चीज़ें हम लोग डिसाइड करते हैं। तो मुझे लगता है कि अपार्ट फ्रॉम थियोरेटिकल नॉलेज, थ्योरी भी ज़रूरी है, मेरा मानना है कि कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें होनी चाहिए। जैसे कि आज के डेट में हम लोग इतने आगे बढ़ गए हैं, जीएसटी आ गया है, बहुत सारी नए नए चीज़ें हैं जिसमें कॉमर्स के स्टूडेंट्स को पता होनी चाहिए। इन्वेस्टमेंट की दुनिया है, तो कॉमर्स की दुनिया में ठीक है हम लोग थियोरिटिकल पढ़ रहे हैं, हर चीज़ें वो सही है, लेकिन प्रैक्टिकल नॉलेज भी होना चाहिए कि मैं इस थ्योरी को कैसे अप्लाई करूँ। बिल्कुल। ठीक तो है, मतलब ये ज़रूरी होता है, इस पे फोकस करना चाहिए। बिल्कुल एकदम फोकस करना चाहिए, हर एक स्टूडेंट को फोकस करना चाहिए। कॉमर्स इज एवरीडे लाइफ। ओके। है ना? बिल्कुल तो बिल्कुल। सुबह शुरू होते रात के एंड तक सब कुछ ट्रांजैक्शंस हम लोग मैनेज करते हैं। जी। तो उसमें यही है कि कुछ करिकुलम में होना चाहिए जो कि हमें प्रैक्टिकल नॉलेज भी दे। मतलब करिकुलम में थोड़ी चेंज की आवश्यकता आपको महसूस हो रही है? जी बिल्कुल। ओके। एक बात और जानना चाहूँगी, बचपन से कैसे पढ़ाई हुई, कहाँ पढ़ाई हुई, और कैसे कैसे सब कुछ प्रोग्रेस हुआ, ज़रा हमसे शेयर कीजिए। बचपन से देखिए, मेरा 10th हुआ है जैक बोर्ड से। ओके। ठीक है, तो मैं एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ी हुई हूँ, तो वहाँ पर पढ़ाई अच्छी होती थी। ट्यूशन्स में बहुत सारे दोस्त भी है, इवन अभी भी मेरे चाइल्डहुड फ्रेंड्स हैं जो बचपन से मुझे सपोर्ट करते हुए आए हैं, तो बहुत अच्छा रहा। फिर ग्रेजुएशन, फिर इंटर मैंने SSLNT कॉलेज से किया, ग्रेजुएशन भी मेरा SSLNT कॉलेज ही रहा है, और पीजी भी SSLNT कॉलेज ही रहा है। ओके। और फिर आप यहाँ यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट में मैं यहाँ हूँ अभी। ओके। फैमिली के बारे में मैं जानना चाहूँगी, फैमिली ने कितना सपोर्ट किया आपकी इस जर्नी में, और किसको किसको आप श्रेय देना चाहेंगी? फैमिली में मेरे सभी ने एकदम एक बराबर सपोर्ट किया है। फ्रेंड्स भी बहुत सपोर्टिव है, पेरेंट्स भी हैं, तो ये श्रेय जो है, और टीचर्स जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे लाइफ में, उनका भी है। इवन मैं यहाँ एज अ स्कॉलर हूँ, तो मेरे जो भी टीचर्स हैं यहाँ पर, जो मेरे से बहुत सीनियर्स हैं, प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर्स, HOD, वो सब यहाँ पर मेरे लिए गार्जियन की तरह ही है, और मुझे हर एक चीज़ में गाइड करते हैं। ओके। मतलब सबको श्रेय जाता है? सबको श्रेय जाता है। सुस्मिता, वैसे तो आप बेहद मुस्कुराने वाली लड़की हैं और ज़िंदगी को पॉजिटिव अप्रोच के साथ जीने वाली हैं, लेकिन जब हमारी चर्चा हो रही थी कि एक लो पॉइंट आया आपकी इस पीजी की जर्नी में, जब लगा कि कैसे संभाले खुद को, वो क्या दौर था, ज़रा हमारे दर्शकों को भी बताइए।
मैं पीजी 4th सेम की स्टूडेंट थी। जी। तो मैं अपना प्रिपरेशन कर रही थी नॉर्मल जैसे करती हूँ। तो वैसे ही एक समय क्या हुआ, मेरी मम्मी बीमार पड़ गई, तो उनका ब्रेन हैमरेज हो गया और 15 डेज़ में उनका डेथ भी हो गया। ये जस्ट मेरे एग्ज़ाम के 1.5 महीने पहले हुए, इवन इंटरनल्स भी नहीं हुए थे। तो मेरा बिल्कुल ही मन नहीं था एग्ज़ाम देने का, कि मुझे नहीं देना है, इस बार मैं नहीं कर पाऊँगी, मेरे से नहीं हो सकता। लेकिन कहीं न कहीं अंदर से आवाज़ आया कि अगर मैं अभी रुक जाऊँ तो फिर आगे मुझे फिर से यही चीज़ फ़ेस करना पड़ेगा, एग्ज़ाम्स मुझे फिर से देने पड़ेंगे और क्या पता तब सिचुएशन कैसा रहे। वैसे भी मेरी तैयारी शुरू से ही कंसिस्टेंट रही हुई है, मैं सब्जेक्ट मैटर हमेशा पढ़ती ही रहती हूँ। जी जी। तो मैंने सोचा कि ठीक है, एग्ज़ाम्स में दे ही देती हूँ। ओके। तो बहुत ही मतलब टफ़ टाइम था, लेकिन मैंने एग्ज़ाम्स को क्विट नहीं किया। बस एक ही चीज़ था माइंड में कि बस प्रमोट ना हो। ना। ये क्योंकि बचपन से लेके अभी तक मेरे रिज़ल्ट्स में कभी भी ये लाल दाग नहीं लगा है। तो फिर ये एक फ़ोकस था और मेरा था कि ठीक है, पास तो कर ही जाएंगे, इतना बुरा तो नहीं लिखते। तो फिर आज हम यहाँ एज अ स्कॉलर है, जो कि मेरे लिए बहुत ही अनएक्सपेक्टेड है, लेकिन वो टाइम मेरे लिए बहुत ही बुरा था। दर्शकों, आपसे भी मैं यही कहना चाहूँगी, जीवन में ऐसे बहुत सारे फेज़ आते हैं जब हम इमोशनली वीक हो जाते हैं। कोई हमारा बहुत ही प्यारा इंसान हमें छोड़ कर चला जाता है, लेकिन ज़िंदगी उस समय हमारे सामने एक नहीं कई प्रश्न डालती है। सुष्मिता के सामने भी वही फेस था। उनकी मम्मी एक तरफ उनका साथ छोड़कर चली गई थी, तो दूसरी तरफ एग्ज़ाम्स थी। लेकिन शायद अगर उन्होंने उस दिन क्विट कर दिया होता तो आज आप इतने लोगों को पढ़ा नहीं रही होती और उनकी ज़िंदगी नहीं संवार रही होती। जी बिल्कुल। तो मुझे लगता है वो राइट डिसीजन था उस समय, एग्ज़ाम क्विट नहीं करना चाहिए। जी बिल्कुल। सुष्मिता, जो आज का जीवन है बहुत चैलेंजिंग है, और कॉमर्स में जो करियर अपॉर्चुनिटीज़ है वैसे तो अनेक हैं। सीए बन सकते हैं, लेक्चरशिप में जा सकते हैं, या स्कूल एजुकेशन में जा सकते हैं। आराम से बीसीए वगैरह के कोर्सेज भी आप ले सकते हो, कॉमर्स से रिलेटेड है। ऐसे में क्या करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो बच्चों के लिए अच्छा साबित हो सकती हैं, और आप क्या करना चाहेंगी अपने जीवन में इसके आगे? सबसे पहले मैं अगर खुद की बात करूं, तो मैं जब इस लाइन में आ ही गई हूं और मुझे पढ़ाना बहुत अच्छा लगता है, और यहाँ पर मेरे जो टीचर्स हैं उनका भी बहुत अच्छा सपोर्ट रहा है, बच्चों का भी सपोर्ट रहा है, तो फिर मैं इस लाइन को बहुत इन्जॉय करती हूँ। तो मैं पॉजिटिवली, मेरा अप्रोच इसी तरफ है। लेक्चरशिप में ही बिल्कुल। ओके। और अगर मैं एज अ करियर ऑप्शन बोलूँ तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। कॉमर्स में आप सीए बन सकते हैं, सीए में सीएस कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ जो मुझे बहुत इम्पॉर्टेंट लगता है वो है प्रैक्टिकल नॉलेज। क्योंकि जो सारी चीज़ें हम लोग पेपर में बनाते हैं, बैलेंस शीट, कैश फ्लो स्टेटमेंट, फाइनली हमें अगर हम किसी कंपनी को ज्वाइन करते हैं तो वो सारी चीज़ें हम पेपर में नहीं ना बना रहे होंगे, हमें प्रैक्टिकल नॉलेज चाहिए। टैक्सेशंस हो गया, जीएसटी हो गया, ई फाइलिंग ऑफ रिटर्न्स, कितनी नई नई चीज़ें हैं जो कि मुझे लगता है कि कॉमर्स के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। उनको ये सारी चीज़ें में ट्रेनिंग या फिर करियर डेवलपमेंट के लिए ये सारी चीज़ें उनके लिए अवेलेबल होनी चाहिए। मतलब आज का जीवन जो है प्रैक्टिकल ओरिएंटेड, कॉमर्स में प्रैक्टिकल, टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड, क्योंकि अगर हम लोग खुद को शिफ्ट नहीं करेंगे तो फिर हम लोग पीछे रह जाएंगे। फिर यही हो जाएगा कि इतना पढ़े, इतना लिखे, इतने सालों तक अपनी एजुकेशन कंप्लीट किए, लेकिन एट द एंड क्या मिला। सुष्मिता, सोशल मीडिया एक तरफ वरदान है तो दूसरी तरफ बहुत ही खतरनाक रिजल्ट सामने आते हैं अगर गलत उपयोग कर लिया जाए। आपने अपने इस पूरी जर्नी में सोशल मीडिया का इस्तेमाल कैसे किया, और जो बच्चे आपको सुन रहे हैं उन्हें सोशल मीडिया का इस्तेमाल कैसे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस पर बात करें। सोशल मीडिया, देखिए मेरे लाइफ में सोशल मीडिया है, मैं बहुत रेयरली इंटरेक्ट करती हूँ,
ठीक है। और कभी अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि नहीं, मेरा स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, मैं सोशल मीडिया पे ज़्यादा टाइम दे रही हूँ, तो फिर मैं उसको सीधा क्विट कर देती हूँ। ऐप डिलीट एंड आईडी पासवर्ड सब खत्म, कुछ नहीं, मुझे रखना ही नहीं है। जब ऐसा लगा, क्योंकि मैं बहुत स्ट्रिक्ट हूँ ये सब मामले में, कि एक चीज़ जब लिमिट तक रहे तो वो सही है। और अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स आजकल सोशल मीडिया से भी हमें बहुत इन्फॉर्मेशन, बहुत नॉलेज, बहुत सारी जानकारी मिलती है। तो मुझे लगता है कि इसको पॉजिटिव वे में यूज़ करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जैसे कि ऑनलाइन वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज करते हैं जी, बहुत सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज होते हैं, तो जो कि फ्री होते हैं, तो आप उसको ज्वाइन करिए, आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। तो हमेशा सोशल मीडिया की तरफ अपना पॉजिटिव एस्पेक्ट रखिए, आज इससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। आपने बात की कि अगर लगता था स्क्रीन टाइम बढ़ गया हाँ। तो आपने डिलीट कर दिया आईडी पासवर्ड वगैरह सब। ऐसी कितने डिलीट आप कर चुकी हैं? शायद 2 बार कर चुकी हूँ। 2 बार बस कंप्लीटली? हाँ, तो कंप्लीटली। उस समय आपको फॉलोअर्स और फ्रेंड्स का मोह नहीं सता रहा था कि सारे फॉलोअर्स चले जाएंगे जो आजकल होता है? एक्चुअली जितने भी फॉलोअर्स थे वो सारे मेरे पर्सनल फ्रेंड्स ही थे। ओके। तो उनको खोने का डर है ही नहीं, था ही नहीं। ओके, बड़ी बात आपने कही। और एक बात और जानना चाहूँगी, आपने सेल्फ डिसिप्लिन की बात की कि जब भी आपको लगा कि नो, ये मेरे लिए ख़तरनाक है, इसमें आगे अगर मैं जाती हूँ तो मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है, तो आपने डिलीट किया। बहुत करेज चाहिए होता है इसके लिए, क्योंकि मोह रोक लेता है, जो बाउंडेशंस होती हैं वो रोक लेती हैं। तो ऐसे में बच्चे जो हैं इस सेल्फ डिसिप्लिन को अपने अंदर क्यों लाएं? क्योंकि अगर मम्मी पापा बोल रहे हैं तो बच्चे पढ़ाई कर लेंगे, कोई और देख रहा हो तो पढ़ाई कर लेंगे, लेकिन अगर अकेले हैं तो मोबाइल के साथ ही मिलेंगे। इसके बारे में क्या कहेंगे आप? सबसे पहले है कि अंदर से सेल्फ रियलाइजेशन होना चाहिए कि मुझे लाइफ में कुछ अचीव करना है, उससे बड़ा मोटिवेशन और कुछ नहीं हो सकता है। जब आप अंदर से मोटिवेटेड हो, नहीं ये चीज़ गलत है, मैं ज़्यादा टाइम दे रही हूँ, मुझे यहाँ फोकस करना चाहिए, अगर ये मुझे डिस्ट्रैक्ट कर रहा है कंप्लीटली उसको ऑफ कर दो। तो मेरा ये अप्रोच रहा है। ओके, तो स्टूडेंट्स आपने सुना ही, मुझे लगता है सोशल मीडिया को अगर आप हैंडल कर रहे हैं तो ये अप्रोच बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए भी। एक और सवाल रहेगा सुस्मिता, टॉपर्स होते हैं जो माना जाता है कि पढ़ाकू बच्चों की वो श्रेणी होती है जो फैशन में नहीं विश्वास करते हैं या स्टाइल में नहीं करते हैं, उनके बालों में तेल लगा हुआ होता है और बस वो किसी तरीके से बस पढ़ाई कर रहे होते हैं, बाकी दुनियादारी से उन्हें कोई ख़ास मतलब नहीं होती है। आपको भी क्या ऐसा लगता है कि ये जो कन्वेंशनल कैटेगरी है टॉपर्स की, आज भी वही है, या आजकल टॉपर्स स्टाइलिश भी हो सकते हैं, वो मेकअप भी करते हों, वो अच्छे ड्रेसेस पहनते हों, तैयार होते हों, स्टाइलिश लुक रखते हों, क्या ऐसे भी टॉपर्स बन सकते हैं? पहले जो टॉपर्स की जो पोशाक थी, ड्रेसिंग सेंस था, वो अलग था, ठीक है। बहुत कोई इंट्रोवर्ट होते हैं जी, बहुत कोई खुद को रिजर्व रखते हैं, लेकिन मैं वैसी नहीं हूँ। ओके। मुझे अगर इस तरीके से पहनना पसंद है, ठीक है, मुझे पसंद है, लेकिन एक चीज़ है, मैंने एक ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड किया था अपने कॉलेज में। ओके। तो उसमें एक मैम आई थी, तो उन्होंने वो पर्सनालिटी डेवलपमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम था। ओके। तो उसमें उन्होंने बोला है कि लड़कियां हो तुम लोग, तुम्हें तो सजने संवरने का हक है, ओके, ठीक है, उससे आपको रोकना नहीं है, कुछ नहीं करना है, लेकिन आप जिस जगह जा रहे हो उस जगह की गरिमा को आपको सही से रखना है, खुद को अच्छे से पेश आना है। तो अगर आप मेकअप कर रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, करो, लेकिन वो अच्छा होना चाहिए। सुस्मिता, एक और सवाल रहेगा, जो लाइफ होती है पर्टिकुलरली 10वीं के बाद की, जब मैट्रिकुलेशन हो जाता है तो जीवन में डिस्ट्रैक्शंस आने शुरू होते हैं। जब प्यूबर्टी की एज चल रही होती है, टीनेज में बच्चे होते हैं, और उसके बाद लेकर पूरी कॉलेज लाइफ, पीजी भी शामिल होता है। कभी कभी दोस्त के रूप में साथी की तलाश हो जाती है, जिसे आजकल गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड तक कह देते हैं। बहुतों को लगता है कि प्यार हो गया है। ऐसे में करियर और ये जो प्यार का बुखार होता है, इसमें कैसे तालमेल बनाया जाए, और क्या ये प्यार जो है ताउम्र रहता है या करियर में बाधा बन सकता है?
ये जो आप बोले ये दोनों चीज़ें हो सकती है। दोनों चीज़ें। बिल्कुल। ओके। तो सबसे पहले सपोर्टिव कोई चाहिए होता है। अगर आपके कोई फ्रेंड है जिसको आप पसंद करते हैं, जी। तो अगर वो सपोर्टिव है, ठीक है, कोई बात नहीं, बहुत अच्छा। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि मेरा मेंटल प्रेशर हो रहा है, मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रही है फोकस करने में, तो फिर कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि जो चीज़ें अच्छी होती है वो आपको उतना सताती नहीं है। बिल्कुल। तो अगर वो सता रही है मतलब कुछ तो गड़बड़ है, आप सही जगह आ जाओ। ओके, मतलब ये टाइम होता है राइट डिसीजन का। बिल्कुल। ओके सुस्मिता, एक सवाल और। आप एक वीमेन हैं और आज अपनी मेहनत के बल पर आपने जो हासिल किया है उसके कारण आपकी एक पहचान है। वीमेन एम्पावरमेंट के लिए समाज तो जो कर रहा है वो कर रहा है, एक लड़की या एक महिला भी क्या कर सकती है कि वो सोसाइटी में एक गरिमामयी पद या स्थान प्राप्त कर पाए? वुमेन एम्पावरमेंट पर सोसाइटी तो बहुत कुछ कर ही रही है, लेकिन एज अ वुमेन मैं जो फील करती हूँ कि वुमेन को खुद से पहले अपने पे काम करना है, ठीक है। तो आज के डेट में अगर आप जॉब सीकिंग वुमेन हैं, तो फिर आपको, अगर आप इंट्रोवर्टेड होंगे, शाई नेचर होगा आपका, तो फिर ये बाधा डाल सकती है। सबसे पहले अपने पर्सनैलिटी पे काम करना है कि आप कैसे दूसरों के साथ इंटरैक्ट करते हो, आपका कम्युनिकेशन लैंग्वेज कैसा है, आप कैसे बातें करते हो। और फिर आज के डेट में जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट मुझे लगता है वो है टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड। हमें अब पूरी दुनिया डिजिटल हो गई है, तो फिर अगर हम लोग बस ओल्ड फैशन वे में पढ़ते रहे तो बस पढ़ते ही रहे, उससे कुछ नहीं होने वाला है। आपको पढ़ाई को काम में भी लगाना है, तो इसलिए प्रैक्टिकल नॉलेज भी चाहिए और कहीं ना कहीं खुद के लिए स्टैंड लेने के लिए करेज चाहिए होता है। वो वुमेन के अंदर आना चाहिए कि कभी अगर कुछ गलत हो रहा है तो आप चुप से मत बैठो, आप उसके सामने बोलो, जो गलत है वो गलत है, आवाज़ उठाओ। तो अगर जब आप ये तीनों फील्ड्स, ये सारी चीज़ें अगर आप कर लोगे तो आप खुद में ही एम्पावर्ड फील करोगे कि अगर वो डिज़र्व करता है तो मैं क्यों नहीं डिज़र्व करती हूँ ये जॉब, है ना। बहुत बहुत बड़ी बात। और अगर नहीं है तो ठीक है, ज़रूर मेरे में कुछ खामी होगी जिसके वजह से मुझे ये जॉब नहीं मिला, तो मुझे उस पर काम करना चाहिए। तो ये मुझे बहुत इम्पोर्टेंट लगता है। ओके। स्कॉलरशिप के दौरान लगभग 1 साल का समय आपने यूनिवर्सिटी में गुजारा, क्या कुछ नया सीखा या आपकी एक्सपीरियंस कैसी रही? यहाँ का जो एक्सपीरियंस है BBMTU यूनिवर्सिटी, जो हमें टॉपर्स को इतना अच्छा एक प्लेटफॉर्म देती है अपना नॉलेज शेयर करने के लिए, अपना एक्सपीरियंस, क्या क्या अच्छी चीज़ें हैं जो हमें फॉलो करनी चाहिए, और मेरे पर्सनल व्यू पॉइंट से क्या वैसे चीज़ें हैं जो कि गलत अप्रोच हो सकता है, ये सारी चीज़ें शेयर करने का हमें यहाँ मौका मिलता है। तो एक्सपीरियंस जो है बहुत अच्छा है। बच्चों के साथ इंटरैक्ट करना पड़ता है, कुछ शरारती भी होते हैं लेकिन उनको भी संभालना पड़ता है। तो फिर ओवरऑल बहुत ही कोऑपरेटिव माहौल है, बहुत ही अच्छा माहौल है। और मेरे यहाँ तो टीचर्स जो है, नकुल सर, अजीत सर, सिन्हा सर, ये सभी जो है ये मेरे यहाँ पर गार्जियन के समान ही है। तो हर एक फील्ड में, हर एक चीज़ में उन्होंने मुझे गाइड किया है, जिसको मैं कभी भी नकार नहीं सकती हूँ। तो घर में जैसे मम्मी पापा गार्जियन होते हैं, तो वहाँ पर मेरे लिए यहाँ पर सर जो हैं वो मेरे लिए यहाँ पर गार्जियन है। ओके सुस्मिता, आपसे जानना चाहूँगी कि आखिर जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको आप सुस्मिता का सक्सेस मंत्रा क्या बताना चाहेंगी, वो अपने जीवन में क्या करें कि जिस भी फील्ड में है एक्सेल करें? तो सक्सेस मंत्रा यही है कि कोई शॉर्टकट नहीं है। अगर मैं आज यहाँ पर हूँ तो मैं अपनी कंसिस्टेंट एफर्ट्स के वजह से हूँ। तो सबसे पहले सक्सेस मंत्र यही है कि आप जो भी फील्ड में हैं, जो भी पढ़ रहे, जो भी कर रहे, उसको एकदम ईमानदारी के साथ, मेहनत के साथ करिए। और हाँ, अपने पर्सनैलिटी पर, हर चीज़ पर जो कि आपसे रिलेटेड है उस पर स्पेशल ध्यान दीजिए। थैंक यू सुस्मिता। थैंक यू। तो दर्शकों, आजकल जो रातों रात वाली सक्सेस मिलती है वो सक्सेस नहीं होती। हाँ, आपकी एक पहचान बन सकती है, आप वायरल हो सकते हैं। रातों रात जो होता है वो केवल वायरल होता है, लेकिन अगर आपको सक्सेसफुल होना है
तो विश्वास कीजिए उसके लिए एक दिन की मेहनत काफ़ी नहीं होती, वर्षों की साधना और तपस्या लगती है, तब जाकर सक्सेस आपको मिलती है। और आज सुस्मिता के साथ हमारा जो इंटरेक्शन था, आपने खुद सुना एक टॉपर की जुबानी कि आखिर अगर सफल होना है तो क्या करना पड़ेगा, कौन से स्विच से सक्सेस की बत्ती जलती है, आज सुस्मिता ने हमें बताया। टॉपर्स टॉक में हमारी कोशिश जारी रहेगी ऐसे नगीनों को आपके सामने लाने की जिन्होंने इस दुनिया को अपनी काबिलियत से रोशन कर रखा है। खैर, फिलहाल के लिए विदा लेना चाहूँगी और फिर जुड़ूंगी आपके साथ। तब तक आप बने रहें लाइव इंडियन गार्ड के साथ।